नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं हमारा वाईफाई टीचशाला यूट्यूब चैनल। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहना, बस आपको टाइपिंग आनी चाहिए और आपको जैसे ABCD आनी चाहिए और 1 से लेके 10 तक गिनती आनी चाहिए। टाइपिंग मतलब क्या, थोड़ा बहुत आप करोगे तो इतनी भर्ती आएगी, भरमार लगा दूंगा। एक भी मेरा स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जिसका सिलेक्शन ना हो। जो ज़्यादा पढ़ा लिखा उसका भी अच्छी पोस्ट पे होगा, जो कम पढ़ा लिखा उसका तो छोटे पोस्ट पे होगा। अब बात करते हैं, अभी एक और वीडियो बनाया था मैंने डाटा एंड ऑपरेटर को लेकर। अब एक और भर्ती आ चुकी है नाइलिट दिल्ली के अंदर। दिल्ली के अंदर भर्ती आई है, डायरेक्ट इंटरव्यू है भाई। 11 फरवरी को, यानी कि चटमंगनी पट ब्याह कहते हैं ना, चटमंगनी पट ब्याह, वही काम है यहाँ पे। डाटा एंड ऑपरेटर की भर्ती है। आपको 9:30 बजे पहुँचना है 11 फरवरी को। और ये टाइपिंग टेस्ट रहेगा आपका 10 बजे ऑनवर्ड, 10 बजे से जो भी है। पेपर लेते रहेंगे, आपके इंटरव्यू लेते रहे। पहले पेपर होगा आपका, फिर आपका जो है इंटरव्यू होगा, ठीक है। एड्रेस आपको बता देते हैं, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये इंस्टीट्यूशनल एरिया पंखा रोड नियर सागरपुर पुलिस स्टेशन, B ब्लॉक, जनकपुरी। यहाँ पिछली बार भी बच्चा लगे हुए हैं, जो ऑलरेडी लगे हुए हैं यहाँ पर मेरी वीडियो से मैं देख रहा हूँ, भाई कमेंट करे ताकि इन बच्चों को मोटिवेशनल, जो मोटिवेट हों ये बच्चे। जो लगा हुआ पहले यहाँ पर, ठीक है, लगा हुआ है लड़का, मुझे पता है यहाँ पर लगे हुए पहले भी हमारे स्टूडेंट। और आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने वो भी मैं आपको बता दूँ। ये एड्रेस आपको बता दिया है। ये आपको डॉक्यूमेंट देख लिए, एप्लीकेशन फॉर्म गिवन फॉर्मेट ड्यूली फील्ड, CV यानी कि बायोडाटा, ठीक है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट विद सेल्फ टेस्ट फोटोकॉपी, 1 लेटेस्ट कलर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, वैलिड ID प्रूफ यानी कि जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी हो आपका। और देखिए, ओनली दोज कैंडिडेट हु है डिपॉजिट रिक्वेस्ट फीस, 550 रुपये फीस लगी। टाइपिंग टेस्ट एंड पर्सनल, अगर आप 550 रुपये फीस वहाँ पे देते हो तभी आपका टाइपिंग टेस्ट होगा डायरेक्ट वहीं पे, वही कन्यादान वहीं पे लिया जाएगा आपका भाई, ठीक है। नॉन रिफंडेबल है। अधिक इंक्वायरी के लिए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और कुछ और यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बातें हैं, इंस्ट्रक्शन है, जो गाइडलाइन, वो यहाँ भी देख सकते हैं आप। ये मोटी मोटी बातें बता दूँ। ऑल कैंडिडेट मस्ट अपीयर टाइपिंग टेस्ट एंड पर्सनशिप, पहला टेस्ट टाइपिंग टेस्ट पास करना, फिर आपको इंटरव्यू टेस्ट पास करना। और टाइम एंड डेट जो भी है देख सकते हैं यहाँ पर। टाइपिंग स्पीड आपको देख सकते हैं यहाँ पर, पढ़ लीजिए। टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइड नेचर इनके पास होना आपको, ठीक है। और मोर 35 PM विल बी लीवर पर्सनल इंटेक्शन, 35 की स्पीड आपकी आनी चाहिए, तभी आप इंटरव्यू के लिए वहाँ पे रखे जाओगे। जो भी है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका भाई, ठीक है। और ये देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। और डॉक्यूमेंट आपको सब कुछ लेके जाना, सब कुछ वहाँ पे सेल्फ टेस्ट होना चाहिए आपका, ठीक है। कैंडिडेट डिप्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपकी भर्ती है, ठीक है भाई साथियों, दिल्ली की। और यही PDF वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वाईफाई टीचर टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे मैं डाल देता हूँ। फटाफट से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। आज 9 तारीख है, 11 तारीख को वो दिल्ली पहुँचना है, ये एड्रेस है। और जो अभ्यर्थी हमारा पहले से लगा हुआ, अगर हमारी वीडियो इस समय देख रहा है तो उस वीडियो में कॉमेंट अब भाई ने ज़रूर करना है, ठीक है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।